लग रहा है फर्स्ट सिटिंग करके? पहले से काफ़ी रिलीफ है। हाँ, तो आप बता रहे थे कंधे में दर्द था। कंधे में दर्द था काफ़ी दिनों से। अच्छा, अभी तो कुछ रिलीफ है। कुछ रिलीफ है। और घुटने का दर्द में फ़िलहाल अभी फर्स्ट सिटिंग के बाद? घुटने का दर्द तो अभी कुछ है, हाँ। लेकिन अब चलने पे पता चलेगा कि कैसा क्या है। अच्छा, बाकी कंधे के दर्द में आपको फर्स्ट सिटिंग में आराम है? जी। चलिए, अच्छा लगा आपको? फर्स्ट क्लास। थोड़ा लग रहा है कि सही, हाँ कि अभी हो जाएगा सही? हाँ। चलिए ठीक है भैया। कहाँ से आए हैं आप, एक बार बता दीजिए। मैं अमीनाबाद लखनऊ से। अच्छा, आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर कहाँ से मिला? मुझे कांटेक्ट नंबर आपका वहाँ से मिला है, डॉक्टर साहब ने दिए। अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है सर। हैं, ओके, थैंक यू।